तो कैसी लगी आपको हमारी नई कबूतरी। आज सुबह जब मैं बाहर निकला तो देखा मौसम काफी खतरनाक सा हो रखा था और इसी खतरनाक मौसम में हम दोनों चल दिए पैदल यात्रा पे, जहाँ रास्ते में हमें हमारा सेनापति मिला जो कि हमारी तरह ही आज का टेम्परेचर चेक करने निकला था। पैदल चलते चलते हम पहुंच गए यहाँ। ऊपर जाकर देखा तो इधर कबूतरों की डाइट देने का सिलसिला चल रहा था, जिसके बाद हमने यहाँ से ये कबूतरी ली और चल दिए घर। अपनी छत पर पहुंचकर मैं आ गया पेट हाउस के अंदर, जहाँ से हमने अपना एक कबूतर निकाला जिसके साथ हम इस नई वाली कबूतरी का जोड़ा लगाने वाले हैं। फिर जब इन दोनों को एक साथ छोड़ा तो करीब 10 सेकंड के अंदर ही इनका जोड़ा लग गया। इन्हें बंद करके मैं नीचे कैरेट क्रश करके ले आया अपने पैरट्स के लिए। इन्हें ये सॉफ्ट फूड देकर मैंने कबूतरों को भी दाना दे दिया। इधर हमारी चीकी पर्दे के पीछे पता नहीं क्या कर रही थी। तो थोड़ी धूप निकलते ही मैंने असील गैंग का केज भी खोल दिया। इसी के साथ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना।